لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الملك الحق المبين، قاسم الجبارين، مبير الظالمين، مدرك الحاربين، رب الشهداء والصديقين. والصلاة والسلام على الرسول النبي الأمي سيدنا المؤيد، بشيرنا المصدد، نذيرنا المجدد، المصطفى الأمجد والمحمود الأحمد، أبي القاسم محمد. وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المنتجبين الميامين، سيما لا بقية الله في الأرضين وحجته على العالمين، الإمام المنتظر والحجة الثاني يشر، اللهم أجل له الفرج. أما بعد، فقد قال الله عز وجل في كتابه المبين وفرقانه المتين وقرآنه المجيد، بسم الله الرحمن الرحيم: فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به، وقال: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انفضوا إليها وتركوك قائمة، وقال: أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. صلوات. الفضل ما شهدت به الأعداء. مولا متقیان کا مشہور و معروف و فرمان ہے، اور انسان کی فطرت کا یہ ایک ایسا حصہ کہ جس کی وجہ سے دنیا بھر میں کسی بھی عقیدے کے ماننے والے اپنے نظریے اور عقیدے کی سچائی کے لیے دلیلیں جمع کرتے ہیں دوسرے نظریے والوں کی. ترجمہ یہ ہے کہ اصل فضیلت تو وہ ہے کہ دشمن بھی اس کی گواہی دے اٹھے. چنانچہ آپ دیکھیں گے کہ ایام اعظم قریب آتے ہیں، ایک سلسلہ ہمارے یہاں بھی نوجوانوں کی ای میل کا شروع ہو جاتا ہے کہ کربلا اور آقا حسین کے بارے میں گاندھی نے یہ کہا، جارج برنارڈ شاہ نے یہ کہا، رسول خدا کا تذکرہ آتا ہے تو ولیم ہارٹ نے ہنڈریڈز میں نمبر ون رسول کو دیا. اور یہ صرف صاحبان ایمان کا طریقہ نہیں ہے، ہر مذہب کے ماننے والے کا یہ طریقہ ہوتا، کیونکہ یہ انسانی فطرت کا ایک حصہ کہ جب دشمن بھی گواہی دے اٹھے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ واقعا وہ صاحب فضل کیسا فضیلت رکھنے والا. اور بات میں نے بہت زیادہ پھیلا دی تھی اس نو مجالس کے عشرے میں، تو سمیٹنا مشکل ہو رہا تھا، لیکن چونکہ اربعین کے فوراً بعد، بلکہ اربعین کے درمیان بھی اور اس کے فوراً بعد بھی یہ پیغام بار بار بیان کرنا ضروری تھا، اس لیے آج کی مجلس کے آغاز میں میں بغیر کوئی ربط ملائے ہوئے کل رات کی مجلس کا یا دو دن کی مجلس کا کوئی ذکر کیے بغیر پہلے اس سوال کا جواب دے دوں جو پہلے دن سے میں نے آپ کے سامنے رکھا، تاکہ آخری مجلس میں اگر وقت میرے کنٹرول سے نکل جائے، کچھ باتیں نامکمل رہ جائیں، تو کم از کم یہ بات مکمل ہو. جو کربلا کا ایک ایسا فالو اپ ہے کہ جس میں ہمیں یہ بات یاد رکھنا ہے کہ آخر کیوں ہمارے یہاں کربلا کے لوٹے ہوئے قافلے کے مدینہ پہنچنے کے بعد ایک فل سٹاپ لگا دیا جاتا، اور ایسا لگتا ہے کہ بس اب بات ختم ہو گئی، کربلا سے آنے والوں نے مدینہ پہنچنے کے بعد کسی قسم کا کوئی مذہبی یا جہاد والا فریضہ انجام نہیں دیا، جبکہ ایسا نہیں. کربلا کا جہاد اتنا مشہور یہ محاورہ بن گیا ہے کہ بعض لوگ تو اسے حدیث بھی سمجھتے ہیں کہ کلو ارض کربلا و کلو یوم عاشورا، کہ یہ جو ایک اصول ہمارے سامنے آ رہا، تو کیا یہ اصول ہمارے اور آپ کے لیے ہے اور کربلا سے واپس آنے والی سیدانیوں اور بیویوں کے لیے یہ اصول نہیں ہوگا؟ ان کے لیے بھی تھا، لیکن جو پیغام
वाज़े नहीं किया जाता है उसके नतीजे में हम और आप करबला वालों के मदीना पहुंचने के बाद तारीख के औराक को बंद करके रख देते हैं। तो ये बात बहुत फैल रही है बगैर किसी वजह के, लेकिन बहुत मुख्तसर ये बात, इस वक्त पूरे पाकिस्तान में छोटे छोटे देहातों और गांव में भी साहिबान ईमान के भरपूर एहतजाज जारी, और पाकिस्तान में शहादतों के बहुत सारे वाकयात भी शायद थे, लेकिन इस वाकये ने जिस तरह से साहिबान ईमान को मुत्तहिद किया और हर एक को अपने घर से निकाल दिया, इस वक्त मैंने सिंध के छोटे छोटे देहातों के बारे में मेरे पास ये खबर और इत्तला है, फ्रीजिंग ठीक है कोयटा में सर्दी बहुत ज्यादा होती, लेकिन इस वक्त पूरे पाकिस्तान में विंटर है, औरतें बच्चे मर्द माओ की गोद में शीरखार बच्चे बूढ़े जिनसे मजलिस में घंटे बैठना मुश्किल हो जाता है अपनी जिस्मानी तकालीफ की वजह से, 36-36 घंटे से घरों से बाहर निकल के शहर की बड़ी सड़क के ऊपर और शारा पे बैठे हुए और अपना एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। और मोहम्मद आले मोहम्मद सलावा, ये वही कुल्लू अर्दिन करबला कुल्लू यौमिन आशूरा का एक तसलसल और कंटिन्यूटी। मौका मिला तो तकरीर में आगे किसी मरहले पर जरा सा और इसको वाजे किया जाएगा कि आखिर ये पाकिस्तान में या मिडिल ईस्ट में या इस्लामी मुल्कों में या गैर इस्लामी मुल्कों में हो क्या रहा। गरचे ये इतना हाई लेवल का गेम है कि अगर हम जैसा तालिबे इल्म ये समझे कि हम पूरे गेम को समझ गए तो इससे बड़ी हिमाकत कोई नहीं है। मेरे हिसाब से तो जो गेम में हिस्सा लेने वाले उनको भी नहीं पता उन्हें कौन इस्तेमाल कर रहा और क्यों इस्तेमाल कर रहा, लेकिन जितना भी अल्लाह ने हमें और आपको समझ अता की उसके मुताबिक शायद तकरीर में आगे चल के बात की जाए। देखिए आशूर और अरबईन में एक बहुत बड़ा फर्क है, फर्क तो बहुत सारे हैं लेकिन जिस कॉन्टेक्स्ट में बात कर रहा हूं उसमें एक बहुत बड़ा फर्क ये कि यजीद के एतबार से आशूर का दिन जो था द एंड फुल स्टॉप खत्म, और अहले बैत के एतबार से तो वही जो पैगाम चल रहा, यजीद के एतबार से आशूर हुसैन शहीद हो गए, कटा वसन नूह के नेजा पे बुलंद हो गया, खेमे जल गए, मालो असबाब लुट गया, सैदानिया कैदी बन गई, फुल स्टॉप खत्म बात, हम जीत गए हम कामयाब हो गए, अब जाके हमें आराम से और इत्मीनान से चादर ओढ़ के सो जाना है जो हर कामयाबी का नतीजा होता। यजीद का ये तरीका था, यही फिक्र थी। चुनाचे आप देखेंगे कि करबला से जब यह काफिला चला तो लश्कर यजीद कितने रिलैक्स मूड में था, और हर जगह जहां जहां से यह काफिला गुजरा, करबला से कूफा और कूफे से शाम, वो शाम भी लंबा वाला रास्ता इख्तियार किया गया कि पहले साउथ से नॉर्थ में गए हलब तक और फिर हलब से दोबारा साउथ में आए डेमस्कस तक। तो हर जगह ऐलान यह होता था कि विक्ट्री डे मनाओ, जश्न मनाओ, जश्न विक्ट्री डे हमेशा उस वक्त मनाया जाता जब एक आदमी के एतबार से जंग खत्म हो गई है और वो कामयाब हो चुका। जैसा कि मैंने इससे पहले भी एक मिसाल दी थी और ये कह के दी थी कि बहुत ही भूंडी मिसाल, लेकिन कम वक्त में बात को समझाने के लिए कि अगर कोई ऐसा गेम हो रहा है जिसके अंदर मसलन सॉकर जिसे आप कहते हैं और हम लोग फुटबॉल या हॉकी, दो हाफ, पहले हाफ के अंदर अगर कोई टीम जीत रही है वो सेलिब्रेशन अभी नहीं मनाएगी, पता नहीं अगले हाफ में क्या हो जाए, और जो पहले हाफ में टीम हार रही है वो ये नहीं समझेगी द एंड, सारा जोर लगाएंगे। और अक्सर ऐसा हुआ, एक आध मरतबा नहीं, कि पहले हाफ का जीतता हुआ मैच के अख्तिताम पे हार जाता है, पहले हाफ में हारता हुआ मैच के अख्तिताम पे जीत जाता है। यजीद के एतबार से करबला आशूरा एंड खत्म, अब हम जीत गए, तभी वो जश्न मना रहा है, तभी वो सेलिब्रेशन कर रहा, तभी वो ऐलान कर रहा
रास्ते में हर जगह पे शहर को सजाया जाए, औरतें और बच्चे नए कपड़े पहनकर हमारी फतह की खुशी का दिन मनाए। बल्कि ऐलान भी ये हो रहा है, इस शहर के रहने वालों जश्न मनाओ, आज अल्लाह ने हमारे हुक्मरान को कामयाबी दी है। जुमले तो उसके बड़े ही तौहीन आमेज होते थे। बहुत ही हल्का करके भी बयान करूं तो उसके दो जुमले, आज अल्लाह ने अमीरुल मोमिनीन को कामयाबी दी है और नऊज़ु बिल्लाह बागी इब्ने बागी मारा गया, यानी उसके एतबार से खत्म है बात। ये यजीद का पॉइंट ऑफ व्यू था। और अहले बैत अथार के हिसाब से करबला एंड नहीं है, करबला तो इस जिहाद की एक मंजिल थी, अभी ये जिहाद मजीद आगे चल रहा है, जिहाद जारी है और मुसलसल जारी है। हाँ, अहले बैत के एतबार से कामयाबी का दिन अरबईन था जब कामयाब वापिस आए। कैसे, ये भी बहुत मुख्तसर एक जुमले में बयान कर दूं, लेकिन इससे पहले तकरीर को रोक कर बड़ा गैर मुतालक सा एक जुमला कह दूं, ताकि अल-गदीर की इंतजामिया और ट्रस्टीज को जिस दबाव का सामना करना पड़ रहा है तो मोमिनीन कराम तक ये इत्तला पहुंच जाए। यहां की मजालिस लाइव जाती थी, मेरी मजालिस लाइव नहीं गई, ये रिस्ट्रिक्शन और पाबंदी मेरी जानिब से थी। और इंतजामिया ने तो कई बार रिक्वेस्ट की, उनके ऊपर बहुत प्रेशर आया, खासतौर पर उन मोमिनीन और मोमिनात का जो या तो दूर दूर रहते या बीमार हैं या ऐसी कोई मजबूरी। एक तो वो लोग होते हैं कि जिन्हें लाइव मजलिस मिल जाए तो वो सफे अजा की बरकतों से अपने आप को महरूम कर देते हैं। जैसे अंग्रेजी के एक मुहावरे में खालिबन, अब ये अंग्रेजी की गलतियां मेरी माफ कर दीजिएगा, पोटैटो काउच कहा जाता है उस अंदाज से, या काउच पोटैटो उस अंदाज से जो लोग मजालिस सुनते हैं, वो नहीं, बीमार, वाकान मसरूफ, वाकान इतना दूर रहने वाले। लेकिन बाद वजूहात की बिना पर मैंने ये इनसे दरख्वास्त की थी कि मेरी मजालिस की हद तक कुछ ऐसे हालात हैं कि ये पाबंदी मैं लगा रहा हूं, और आप हजरात मेरे इस ख्वाहिश का एहतराम करें जो उन्होंने एहतराम किया। और यही पैगाम दौरान मजलिस रिकॉर्डिंग करने वालों के लिए भी था और है और रहेगा भी इस अय्याम आज़म। आजकल तो ऐसी ऐसी डिवाइस आ चुकी हैं कि हमें पता भी नहीं चलेगा और रिकॉर्डिंग होती रहती। अल्लाह का कानून लोग तोड़ देते हैं, तो हमारी ख्वाहिश क्या, लेकिन एटलीस्ट इत्तला पहुंच जाए, उसके बाद फिर उसकी मर्जी। ये एक गैर मुतालक जुमला मैंने इसलिए कहा कि आज आखिरी मजलिस थी, और बात साहिबान ईमान ये समझ रहे हैं कि इस साल कोताही में अल-गदीर की इंतजामिया का कोई इन्वॉल्वमेंट होगा। तो मैंने कहा कि, और मैंने भी पहले दिन नहीं कहा, वरना आठ दिन मेरे ऊपर प्रेशर आता, आठ दिन इंतजामिया में प्रेशर आया, जब आज बात खुली अब आए प्रेशर मेरे ऊपर। मैं तो इस वक्त सुबह इस वक्त तक भी यहां से फ्लाई कर चुका होगा और कल शाम को इंशाल्लाह न्यू जर्सी में ही मजलिस पढ़ रहा हूंगा। तो अब मैं वापस अपने उनवान पर आ जाऊं, और वो ये है कि यजीद आशूर और अरबईन, अब देखिए खाली में तारीख नहीं पढ़ रहा हूं, इसको अभी कोयटा के हालात से मिलाइए, इसे अभी इराक में जो शहादतें हैं उससे मिलाइए, और पाकिस्तान के साथ साथ इस वक्त जिस मुल्क में साहिबान ईमान पे बड़ा इम्तिहान आ रहा है, सीरिया या शाम, उससे मिलाइए। यजीद के एतबार से कामयाबी हो गई, विक्ट्री, नऊज़ु बिल्लाह बागी इब्ने बागी मारा गया, नऊज़ु बिल्लाह, अमीरुल मोमिनीन को अल्लाह ने बता दिया, ये ऐलानात हर जगह हो रहे। और आशूर 11 मुहर्रम काफिला भी, सैदानियों का अहले बैत का काफिला भी जिस तरह से यजीद लेके चला, महमिल नहीं है, अमारी नहीं है, सर पे चादरे नहीं है, बाजुओं में रस्सियां हैं, और यजीद की फौज इस काफिले के साथ चल रही है मजीद तौहीन करने के लिए। चनाचे जहां जहां से काफिला गुजर रहा ऐलान कर रहा है, यही फौज वाले हाजे ही सवाया बनाते रसूलल्लाह, ऐ शहर वालों गौर से देखो, ये रसूल की बेटियां हैं जो कैदी बना के तुम्हारे दरमियान ले जाई जा रही। जैसा कि आज एक घर की मजलिस में भी मैंने पढ़ा, और शायद चार पांच दिन पहले यहां भी आया था, वो ये नहीं कह रहा कि अली की बेटियां हैं,
वो ये नहीं कह रहा ये हुसैन की बेटियां हैं। असल मकसद रिसालत पे हमला, यहां कोई जरूरत नहीं थी ये जुमला कहने की कि रसूल की बेटियां। लेकिन चूंकि असल जंग, असल बुख्स, असल अदावत, असल इख्तलाफ रसूल से था, तो ऐलान ये कराया जा रहा। भाई माविया सारी जिंदगी अमीर उल मोमिनीन से लड़ा, तो ऐलान होना चाहिए था ये उस अली की बेटियां हैं। नहीं, हाज यही सबाया बनाते रसूल अल्लाह। अब ये जुमला बहुत तशरीह तलब है, आशूर को बहुत ही मुख्तसर। अब मैं बात को बहुत फैला गया, बहुत ही मुख्तसर कर रहा हूं। सिर्फ दो तस्वीरें अपने सामने ले आई, दोनों करबला की। करबला, उस शहर है करबला, एक 11 मुहर्रम, एक 40। तो पता चल जाता है कि 40 को अहले बैत ने इतना ज्यादा हाईलाइट क्यों किया। 11 मुहर्रम को वही करबला, 40 को वही करबला। इस बेतुकी और नॉनसेंस बहस में पड़े बगैर कि ये एक साल की कैद थी कि 3 दिन की कैद थी, जो हमारे पाकिस्तान का मसला है, जो हालात इतने खराब हुए, इससे पहले क्या हुआ था? नॉन इश्यूज को इश्यूज बना के सारी कौम को उसके अंदर उलझा दिया गया, और फिर दुश्मन ने इस तरह से हम पे अटैक किया। पहले हमारी कौम की यूनिटी को तोड़ा गया, पहले हमारे दरमियान ऐसी ऐसी बातों में इख्तलाफ पैदा किए गए कि वो इख्तलाफ इख्तलाफ ना रहे, फिरके की मंजिल तक पहुंचा, यानी हर चीज को अकीदा बना लिया गया। एक साहब ने चांद की वजह से बुध को ईद मनाई, वेडनेसडे, एक ने थर्सडे, फिरका बन गया। कहीं तो अकीदे की बात है भाई, हम तो बुध के दिन ईद मनाएंगे, ऐसी ऐसी बातें। दुरूद पढ़ने का तरीका, सर फुटव्वल और झगड़ा, अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद पढ़ेंगे, ये फिरका बन गया। अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद व आले मोहम्मद पढ़ेंगे, ये फिरका बन गया। ऐसी ऐसी बातों पे हम लोगों को उलझाया गया, झगड़े कराए गए, इख्तलाफ पैदा किए गए, हमारी यूनिटी तोड़ी गई, और हम उस बड़े गेम को समझ नहीं पा रहे थे। अच्छे हालात थे, माहौल ठीक था, हमारी एक ताकत थी, पाकिस्तान को हम लोग हिला के रख देते थे, मसलन आशूरा या 40 या जो ऐसी तारीख आती थी। तो हमने कहा दुश्मन तो हमारे सामने से भाग गए, आपस में ही लड़ो। वो लड़ाया जा रहा था उस पारा पारा होने और उस यूनिटी टूटने का एक नुकसान, फिर ये हमारे सामने आए। अल्हम्दुलिल्लाह, खूने शहीदा दोबारा इन साहिबान ईमान को एक प्लेटफार्म पे जमा करके वो पुरानी वाली यूनिटी वापस लेके आ रही। ये शहीद के खून की बड़ी कीमत होती, और शहीद के खून के बड़े फवायद होते हैं। दुनिया का हर पौधा पानी डालने से नमू पाता है, तरक्की करता है, सरसब्ज शादाब होता है। इस्लाम का पौधा शहीदों के खून से सरसब्ज शादाब होता हर दौर में। लेकिन कोई इस तरह से अपनी शहादत देने के लिए तैयार ना हो अगर उनके सामने करबला में आका हुसैन और अकबर और अब्बास और असगर ना हो। तो अब दो तस्वीरें खाली, यानी मौजू ऐसा बड़ा, इतना अहम, और इसके अंदर ऐसी छोटी छोटी बातें हैं कि वेस्ट के साहिबान ईमान को यह याद दिलाना है कि उस मरहले से आप गुजर रहे हैं जो आज से मसलन 30 साल या 20 साल पहले पाकिस्तान में शुरू हुआ था। अब ऐ नहीं, वही गलतियां यहां की जा रही हैं जिसका नतीजा और अंजाम हम भुगत चुके। क्या इतनी शहादतों के बाद फिर हमें दोबारा यूनिटी पर आना है? अभी समझ ले, देख लीजिए कि क्या हो रहा। अल्हम्दुलिल्लाह, पाकिस्तान इन शहादतों के बाद शियत और ताकतवर हुई है। लेकिन अभी तो मैं करबला के हवाले से बात कर रहा हूं, बात फैलती जा रही है। दो तस्वीरें खाली, तस्वीर 11 मुहर्रम, काफिला चला, ना महमिल है ना हमारी है, हर बीबी के बाजू में रस्सी है, हाथ गर्दन से बंधे हैं, यजीद की फौज साथ में चल रही है तमाशा देखने, और हर इलाके से गुजरते वक्त तारुफ जरूर कराती है, क्या और आके इनका तमाशा देखो, ये रसूल की बेटियां तुम्हारे शहर से जा रही। अब 40 का दिन, दूसरी तस्वीर, 40 का दिन यही काफिला वापस आ रहा, सैदानियां तो सारी की सारी, बीबियां तो सारी की सारी आई,
हाँ बच्चे और बच्चियां, वो आपको मालूम है तारीख की दर्दनाक हकीकत, तो ये जितनी बीबियां करबला से गई थी ये सब इसी तरह वापिस आई। यानी जो बड़े या बालिग या एडल्ट है, एक मर्द गया था वो एक मर्द आया, औरतें गई थी औरतें आई, वही काफिला, वही यजीद की फौज, वही करबला, यानी मैदान करबला, शहर करबला। लेकिन आज क्या फर्क हो गया, आज महमिले, आज अमारियां हैं, आज हर बीवी बड़े इज्जत और एहतराम से अपनी अमारी में बिठाई गई, आज यजीद की वही फौज साथ में आ रही है जो करबला में 11 मुहर्रम को लेके गई, लेकिन एक डिस्टेंस पे चल रहे हैं और बार बार सैयद साजिदीन से पूछते कि बोला हम इतने फासले पर हैं ये ठीक है या और आगे बढ़ जाएं और दूर चले जाएं। अहले हरम का पर्दा महफूज रहे, अहले हरम की आवाज का पर्दा महफूज रहे, और सारे रास्ते ये फौज ऐलान करती जा रही है कि ऐ फुला शहर वालों, ऐ फुला गांव वालों, निगाहें नीची करो, एहतराम से खड़े हो जाओ, हाज ही बना तो रसूलुल्लाह, ये रसूल की बेटियां आ रही, वही यजीद की फौज आज ये ऐलान कर रही। एक लफ्ज इस जुमले से निकाल दिया, 11 मुहर्रम को ऐलान किया हाज ही सबाया बिना तो रसूलुल्लाह, आज सबाया निकाल दिया इन्हें कैदी, हाज ही बिना तो रसूलुल्लाह, वही फौज जो कल तमाशा बना रही थी इस काफिले को, आज इतने एहतराम का मुजाहरा करवा रही है लोगों से भी और खुद भी कि किसी बीवी के बोलने की आवाज भी हमारे कान में ना पड़े। अब इससे बढ़ के अहले बैत अतहार की जाहिरी कामयाबी क्या होगी कि दुश्मन आज इस एहतराम पे मजबूर आए, वो फौज जो कल तमाशा बना रही थी आज जगह जगह पे शहर वालों की निगाहें नीची करा रही है, ये कामयाबी यजीद की तरफ से 40 के दिन ऐलान हुआ। तो आशूरा हुसैन की तरफ से ऐलान है कि हम कामयाब हैं, 40 उमर साद और शिमर और हरमुला समेत इब्ने जियाद और यजीद की जानिब से ऐलान है कि हम हारे हैं और हुसैन जीते। जब दुश्मन भी ये इकरार कर ले, असल कामयाबी वो कामयाबी होती है। लेकिन इसमें खास बात जो हमें जहन में रखना कि भाई इसकी वजह से आइम्मा ताहिरीन ने भी और आम साहिबान ईमान ने भी जियारत के हवाले से 40 को हमेशा अफसल समझा आशूरे से, सिर्फ जियारत के हवाले से, वरना आशूरा तो आशूरा। क्या आज वो दिन था कि यजीदियत अलल ऐलान दुनिया के सामने अपनी शिकस्त का इकरार करके हुसैन की कामयाबी का ऐलान कर रही 40। यूरोप में आज भी डी डे मनाया जाता है सेकेंड वर्ल्ड वार की कामयाबी पर। अहले बैत के एतबार से अगर ये लफ्ज इस्तेमाल करना सही हो, अगरचे अच्छा तो नहीं, तो उनका डी डे 40 मगर इसमें जो एक जिमनी पैगाम आ गया वो ये है कि अगर हम खाली आशूरे पे फोकस करें और 40 हमारे एतबार से एक बस एक दिन बन के रह जाए, तो फर्क एक और पड़ेगा कि आशूरे का पैगाम ये बनता कि इस्लाम और हुसैनियत मैदान में तलवार लेके जंग करने का नाम, और 40 का पैगाम बनता है कि नहीं, हुसैन का जिहाद मैदान में भी तलवार लेके होता, ये बाजारों में भी होता, ये दरबारों में भी होता, ये कैदखानों में भी होता, ये मस्जिद के मिंबरों पर भी होता है, इसमें खाली जवान नहीं चाहिए, इसमें बूढ़ी औरतें भी काम आती हैं, इसमें नन्नी बच्चियां भी काम आते हैं, इसमें बीमार भी काम आते हैं। आशूरे और 40 का एक बहुत बड़ा फर्क यह है, अब जो जुमला कह रहा हूं आका हुसैन से पहले से माफी मांगते हुए कह रहा हूं, क्योंकि अल्फाज मेरे शायद कुछ गलत हों, शायद हुसैन ने करबला के जिहाद को
खाली मैदान तक महदूद रखा। सज्जाद और जैनब ने करबला के जिहाद को घर घर पहुंचाया कि हर जगह बैठ के करबला का जिहाद हो सकता है, एक जवान भी कर सकता है, ये बच्चा भी करबला का जिहाद कर सकता है और करना चाहिए। बस यही आज का हमारा पैगाम। हर जगह आज मैदान जंग नहीं है, है सीरिया में, है पाकिस्तान में, है बहरीन में, है सऊदी अरब में, है लेकिन ह्यूस्टन, लेकिन एले, लेकिन न्यू जर्सी, लेकिन कैनेडा, लेकिन यूरोप, यहां भी तो करबला का पैगाम आगे बढ़ेगा, लेकिन उस तरह नहीं कि जैसे सीरिया में हो रहा। यहां पे यहां के हालात के तहत ये खुद आशूरे से अरबईन के दरमियान कई बार ये जुमला सज्जाद ने कहा, जब एक जगह किसी ने, दो जगह, चार जगह, छह जगह, आठ जगह साहिबे ईमान आ गए कि मौला ये मंजर बर्दाश्त नहीं होता है, बस इजाजत दीजिए तलवार चला के 10 को मार के खुश शहीद हो जाए। कहा नहीं, वो करबला पर था। अब इस वक्त इन हालात में तलवार वाला जिहाद ना मैं कर रहा हूं ना तुम्हें करने दूंगा। बता दिए कि हर जगह हालात के तहत तरीकेकार इख्तियार करना होता। आप हजरात का जिहाद किया, पाकिस्तान के साहिबान ईमान अगर अपना खून दे रहे, बच्चों के लाशें उठा रहे, घर जलाए जा रहे, बस्तियां उजाड़ी जा रही, कितने ताज्जुब की बात। इंडोनेशिया में साहिबान ईमान का एक मुख्तसर गुरोह बायकॉट किया गया, सबके घर जला दिए गए, सबको गांव से निकाल दिया गया, सबको भेज दिया गया रेफ्यूजी कैंप में, वहां उन पे खाना और पानी बंद कर दिया गया। वाकया फैल गया, हमारे नौजवानों ईमेल के जरिए से, जो डिस्कशन ग्रुप जितने हैं इस वक्त उसके जरिए ये खबर फैला दी। पाकिस्तान के कई शहर ऐसे हैं जहां इससे ज्यादा मजालिम शियत पे हुए, पूरे पूरे शहर से शियत को हिजरत करना पड़ी। डेरा इस्माइल खान जो आज कोयटा की हालत है, चंद ही साल पहले डेरा इस्माइल खान की यही कैफियत थी। देखिए दरिया, एक तरफ भक्कर शहर है, दूसरी जानब डेरा इस्माइल खान, जाके देखिए उजड़ गया ये शहर। हैं साहिबान ईमान अभी भी डटे हुए, लेकिन आधे से ज्यादा साहिबान ईमान को बाकायदा रिफ्यूजी स्टेटस लेके दरिया क्रॉस करके भक्कर में आना पड़ा। बारा चिनार चारों तरफ से एक्सिस बंद कर दिया गया, सिर्फ एक जरिया था, हेलीकॉप्टर या छोटे प्लेन के जरिए से लोग जा सकते थे, हुकूमत ने ताबून करने से इंकार कर दिया। चारों तरफ से मुहासरे में थे, कितने ही लोगों को हिजरत करना पड़ा। और गिलगित, चले बल्तिस्तान में तो फिर भी हमारी एक बड़ी ताकत है अभी, लेकिन बल्तिस्तान का रास्ता और रास्ते के हवाले से अभी मैं कल परसों कहीं बैठा हुआ बात कर रहा था, मुझे अच्छी तरह याद है जब मैं 1983 में बाई रोड पहली मर्तबा ईरान की जियारत के लिए गया, तो उस वक्त पूरे रास्ते में कोयटा से लेके ताफ्तान तक और बल्कि आगे जाहिदान तक ट्रेन जाती थी हफ्ते में एक दिन, लेकिन ताफ्तान और बीस जावा तक जगह जगह मस्जिदें और दारुल उलूम बनाए जा रहे हैं दुश्मनान अहले बैत के। अगर हमारा प्रोजेक्ट यह है कि हर 50 मील पर हमारा एक मोर्चा होगा, फिर देखते हैं कि यहां से कौन आगे बढ़ के ईरान जाता। हमने तवज्जो ही नहीं दी, क्या रही तो इसी तरह की बकवास किया करते हैं। आज वही हालत हो गई है जो लास्ट अटैक, इस वाकये से पहले जो लास्ट अटैक हुआ वो गवर्नमेंट की उस इंस्ट्रक्शन को फॉलो करने के बाद हुआ, भाई आप लोगों की एक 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 बस जाती है, हम इतनी सिक्योरिटी प्रोवाइड नहीं कर सकते। अच्छा तो फिर आप क्या कर सकते। चीफ मिनिस्टर ने तो जो जुमला कहा वो पिछले वाकये का था, आज का नहीं था, आज शायद रिपीट कर दिया हो, तो पाकिस्तान में भी नहीं। रूमाल या टिश्यू पेपर के जितने चाहे आप ट्रक हमसे ले लीजिए, इससे ज्यादा हम कुछ नहीं कर सकते। लेकिन उस वक्त कहा कि रास्ता एक एक बस के लिए तो हम सिक्योरिटी नहीं देंगे। एक एक बस क्या है, एक एक आदमी के लिए देना पड़ती है अगर किसी मौसम मुल्क की हुकूमत हो, शराबियों की हुकूमत हो तो फिर इस किस्म के जुमले सामने आते हैं। हमने कहा अच्छा फिर आप बताइए सलूशन, कहा कि ऐसा करें कि जब जियारत का वक्त आए तो अलग अलग काफिले सब जमा हो जाएं, 8-10-15 बसों का कानवाय बने, रेंजर्स के प्रोटेक्शन में आप लोग जाइए,
वो रेंजर्स के प्रोटेक्शन में कहीं थी बसें, जिन पर अटैक हुआ और सबसे पहले रेंजर्स को भागना पड़ा। लेकिन मैं ये सारी बातें जो इतनी कॉमन है कि आप में से आधे आदमियों को वैसे ही मालूम है, इसलिए नहीं दोहरा रहा हूं कि किसी तरह मुझे आज की मजलिस का वक्त पूरा करना। मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि 30 साल पहले जब दुश्मन हर 50 मील के फासले पर एक मस्जिद और एक दारुल उलूम बनाकर ये कह रहा था कि यह हमारा मोर्चा होगा, यह हमारा वो फ्रंट होगा जहां से हम शियत का मुकाबला करेंगे, कराची की मस्जिदों में बहस चल रही थी मोमिनीन कि मोहम्मद वाले मोहम्मद पढ़ो कि मोहम्मदिम वाले मोहम्मदिम पढ़ो। और ये मैं पूछा जाता था कराची की शिया मस्जिदों में, भाई आप बुध वाले हैं कि जुमेरात वाले? बाकायदा ऐसे ऐसे मसाइल जो ना इस्लाम का हिस्सा है ना कॉमन सेंस उसे कबूल करती, हम उसमें लगे हुए थे। अगर ये शहीदों का खून ना होता, जैसे कोई आदमी गहरी नहीं सो रहा हो तो उस पर पानी छिड़का जाता है ना, ये खून शहदा ने हमें ऐसा बेदार किया। लेकिन मेरा मसाला इस वक्त खाली पाकिस्तान के हालात नहीं है, यहां किस हालत में बैठे, यहां हमारी क्या कैफियत, ऐसा तो नहीं कि यहां भी हम उन्हीं नॉन इश्यूज में आज घिरे हुए कि जिसके नतीजे के अंदर दुश्मन वो अपनी प्लानिंग और अपने हिसाब से चल रहा, वो एक लम्हे के लिए गाफिल नहीं है, गाफिल हम हुए। और इसीलिए मैंने कहा कि करबला में यजीद कामयाबी हासिल करके गाफिल हो गया और सज्जाद ने बताया कि नहीं, जिहाद करबला के बाद 40 तक चलेगा, 40 के बाद जिंदगी की आखिरी सांस तक चलेगा, फिर वही सज्जाद का अमल। हमारा वो मशहूर मुहावरा बना कुल्लू अर्दिन करबला व कुल्लू यौमिन आशूरा। मगर यहां पर साथ में एक और मसाला भी, और वो ये है कि सीरिया के हालात जो हमें ये बता रहे हैं कि शायद दुश्मनान अहले बैत ने इस नतीजे पर छलांग लगा दी है कि एक सुफियानी को जल्द अज जल्द शाम में लाके बिठाना। अहले बैत अथार का वही तरीका कार है जो कुरान का, यानी वो तो है ही, लेकिन ये जुमला मैं खास कॉन्टेक्स्ट में कहना चाह रहा था, वक्त कम हो गया तो बात आधी सामने आई। कुरान जब पर्सनालिटीज का इंट्रोडक्शन करा था, ये बहुत पुरानी बात है, आपने उलमा से सुनी है, मुझ जैसा तालिब इल्म तो क्या बोले, कुरान जब शख्सियात का तारुफ कराता तो नाम नहीं लेता, वो उनकी पहचान, उनकी निशानियां, उनकी खसूसियात, उनके कैरेक्टरिस्टिक बताता। यही एक सवाल है ना कि पूरे कुरान में अहले बैत अथार के बारे में एक तिहाई आयतें नाजिल हुई, नाम एक जगह भी नहीं आया। बड़ी मुश्किल से जेर जबर करके एक दो आयतों में मौला अली का नाम निकालने की कोशिश की जाती है, लेकिन हक तो यह है कि नाम नहीं है, क्योंकि कुरान का स्टाइल ही नहीं। और जहां दुश्मनों की बात भी आ रही है, सिर्फ रसूल खुदा की 63 साल जिंदगी के सिर्फ दो आदमियों का नाम कुरान में, जो कुरान रसूल पे नाजिल हुआ, और चूंकि 28 सफर पैगंबर की वफात की तारीख है और हमारा ये अशरा 9 मजलिसों का इसी दरमियान हो रहा, तो पैगंबर की पूरी रिसालत सिर्फ दो, एक जैद पैगंबर के साहबी, एक अबू लहब पैगंबर के दुश्मन, बस। बड़ा दुश्मन अबू जहल था, बड़ा दुश्मन वलीद और उतबा और शैबा था, बड़ा दुश्मन हिंदा का पूरा घराना था। अच्छा, इशारे बहुत है, यानी जगह जगह कुरान बताता फिर रहा, इस आदमी को देखो, अराए तो लजी युकस वो भी तीन, क्या नहीं देखा ये आदमी, वो अबू जहल की बात है, नाम क्यों नहीं लिया। अहले बैत अथार फजाइल पे फजाइल बता रहा, नाम नहीं लेता। अल्लज़ीन युत्मून ताम अला हुब्बे मिस्कीन व यतीम व असीरा, ये लोग अल्लाह की मोहब्बत में एक यतीम को, एक मिस्कीन को, एक असीर को खाना देते, कौन लोग, नाम नहीं लिया। पूरा सूरह दहर आ गया, नाम नहीं लिया। और जैसा कि मैंने एक दिन पहले एक मजलिस में कहा था कि यह तरीका खाली रसूल के हवाले से नहीं है, आदम से लेके
कुरान ने हाबील काबील का तस्किरा छेड़ दिया, नाम नहीं लिया। इब्राहिम अपने बेटे को जबा कर रहे, बेटे का नाम नहीं लिया। मूसा को खजर का शागिर्द बनाया जा रहा, खजर का नाम नहीं लिया। छोटी सी जो आयत आती वजदा खजरा, इसके बदले लंबी आयत आ गई अब्दन में निभा देना, हमारे बंदों में से एक बंदे को मूसा ने देखा। चार लफ्ज इस्तेमाल किए, एक लफ्ज में बात और सिमट जाती। ये कुरान का एक अंदाज, और इस पर छूंगे हमारे उलमा बहुत ज्यादा मिंबर से गुफ्तगू कर चुके हैं, तो मुझ जैसे तालिबे इल्म के लिए तो बोलना ही बेकार है जब आप बेहतर अंदाज से एक बात सुन चुके हैं। लेकिन अगर कभी वैसे भी इस पे बात की जाए तो वो रमजान की तफसीर कुरान की दुरुस्त में ये बात आती। लेकिन एक बहुत मुख्तसर बात, कुरान निशानियां बताने में ज्यादा दिलचस्पी रखता। क्यों? नाम बिल्कुल चेंज किए जा सकते हैं, रखे जा सकते हैं। जब पैगंबर ने कहा कि मेरे बेटा जो दुनिया से जुल्म का खात्मा करेगा उसका नाम मंसूर होगा, तो मंसूर है दवानकी के बाप ने उसका नाम ये कह के मंसूर रख दिया, ये वही मंसूर। कितने खुलफा के नाम मेहदी रखे गए इसी वजह से कि ये साबित किया जाए कि जिसको रसूल कहेगा ये वो मेहंदी। अली, तारीख के औराक में कितने अलियों के अली के नाम लाके बिठा दिए गए। शाह बलीउद्दीन को भी पना नॉर्थ अमेरिका ही में मिली थी ना, ठीक है आपके इलाके में नहीं आया, कनाडा में चला गया, लेकिन था तो नॉर्थ अमेरिका। वो बार बार कहता रहा फतेह मक्का के मौके पे रसूल के साथ अली थे, मगर ये अली ने अभी तालिब नहीं थे, वो फुला अली थे। अब ये जो आते हैं ना, वो फुला अली हो, वो फुला हसन हो, फुला हुसैन, तो कुरान का नाम बयान करने का ही एक नुकसान है। नाम तो रखना हमारे इख्तियार में, जिसका जो दिल चाहे नाम रख दे। ये चूहे को देख के डर के मारे भागे, उसके वालिदैन नाम रखते शेर खान, ये शेर शेर इसे कहते। लेकिन कुरान ने कहा सिफात बताएंगे, अली नाम सैकड़ों के आ सकते, लेकिन शब हिजरत बिस्तर पे सोने वाला तो एक ही होगा, बदर जीतने वाला तो एक ही होगा, उहद में जुल्फकार जिस पे नाजिल होगी वो तो एक ही होगा, जिसे अलम में दिया जाएगा वो तो एक ही होगा, जो बुशिकनी करेगा वो तो एक ही होगा, जिसकी फातिमा से शादी होगी वो तो एक ही होगा ना। खुसूसियात इसलिए बताई जा रही है, और एक नहीं कुरान इतनी सारी खुसूसियात जमा कर देता है कि ये लेकर आओ, ये किसके अंदर है, ये एक तरीका है। और जिस पर जैसा कि आपने देखा कि इसको जब किसी आलिम की खिताबत के अंदाज में बताया जाए तो इंतहाई खामोश मजमा भी कितने जोश में आ जाता है। मैं तो एक बहुत ही नाकिस खतीब हूं अंदाज खिताबत के हवाले से, लेकिन चूंकि बातें आज बहुत सारी, वरना भी इस बार मजमा इतना जोश में है कि बहुत सारी बातें की जा सकती है। लेकिन अब आइए बहुत ही इख्तितामी बातें, और वो ये, यही तरीका अहले बैत ने, जो कुरान का तरीका, यही तरीका अहले बैत ने इख्तियार किया। चुनाचे आखिरी जमाने में दज्जाल आएगा, दज्जाल कोई नाम नहीं है किसी का, दज्जाल एक खसूसियत है, एक निशानी है, का इससे पहचानो कि कौन है दज्जाल, नाम नहीं। सुफियानी आएगा, बहुत से लोग वो कहते हैं कि अबू सुफियान की औलाद में होगा, ये भी मुराद नहीं। सुफियानी का मतलब औलाद में होना जरूरी नहीं है, मिजाज होगा उसका अबू सुफियान वाला। और वह मिजाज क्या होगा ये अभी तीन जुमले में अभी बयान कर रहा हूं, ताकि ये भी दुश्मन का एक अजीब तरीका कि हमें कभी किसी एक मुल्क में इतना ज्यादा उलझा देता है और दूसरी जाने वो कहीं और से हम पे किसी और जगह अटैक कर चुका होता, तो ये एक बहक वक्त हमें ये सारे हालात को सामने रख के एक बहुत बड़ी पिक्चर को अपने सामने रख के देखना पड़ता है। लेकिन बहुत मुख्तसर बात, अब एक जुमला और सुन लीजिए, जो अगरचे आजकल के आम नजरिए के खिलाफ है, लेकिन उलमा और मुहक्किकीन ने हमेशा यही कहा, ज़ुहूर इमाम से रिलेटेड सबसे ज्यादा ज़ईफ। अब मैं रुक जाता हूं इसलिए कि आप हजरात से यह दरख्वास्त करना है कि अगर आप में से जो लोग आगे आ सकते हैं आगे आ जाएं,
आज सैटरडे नाइट है, इसलिए हम जैसों की मजलिस में भी मजमा पहुंच ही जाता। नहीं, मैं तो कल भी डबल पढ़ चुका, जबकि कल सैटरडे नाइट नहीं थी। मैं तो पढ़ूंगा, लेकिन बहरहाल मैं तो बात आपको जो जहमत दी कि आपसे कहा खड़े होके आगे आइए, उसके लिए मैंने जुमला कहा, वरना मैं तो वही पढ़ूंगा जो मेरा दिल चाहेगा और उतनी ही देर पढ़ूंगा। तो खुलासा ये है कि जितनी हदीसों में ज़ुहूर इमाम से रिलेटेड जितनी हदीसों में नाम आए इंतहाई ज़ईफ हदीसे, ज़ईफ की बिल्कुल आखिरी कैटेगरी, जिसे जी आइए आगे तशरीफ ले आइए। इतनी ज़ईफ हदीसें कि गोया फैब्रिकेशन के करीब करीब। मसलन इमाम की फौज में 313 सिपाही होंगे, इसमें जो नाम पुराने लोगों के, असाबे कहफ, 4 फरिश्ते, 3 नबी, वो ठीक है, जो नाम उस जमाने के लोगों के होंगे, वो इंतहाई कमजोर हदीस न होने के बराबर। या इलाकों के नाम आए, हमदान से इतने मोमिन आएंगे और मसलन तेहरान से या कुम से या रे से इतने आएंगे, बलूचिस्तान से तो एक आध आ भी जाएगा, कराची का नाम नहीं है, लाहौर का नाम नहीं है, हैदराबाद दक्कन का नाम नहीं, हम कहां जाएंगे। अब ये जो है ना, ये नाम वाली हदीसे पूरी एक घंटे की तकरीर है। और चूंकि कल से मौलाना फाजिल मौसवी साहब का बयान शुरू होने वाला, और वो इन हदीसों पे एक उबूर, एक अथॉरिटी, इतने एक्सपर्ट है, तो वो इसको तफसील से बयान करेंगे। मैं तो उल्टी बात बयान कर रहा हूं कि दज्जाल हो, कि सुफियानी हो, कि आखिरी जमाने में इमाम का साथ देने वालों के नाम हो, ये इंतहाई ज़ईफ हदीस है। हाँ, पहचान आती। मसलन इस साल जो मैंने पहला अशरा पढ़ा बर्मिंगम, उसके अंदर इमाम जमाना के सिपाहियों की 25 निशानियां, हाँ वो अब ठीक है, वो ठीक है, वो हैदराबाद दक्कन के बाद मोमिनीन में भी होंगी, और कराची के बाद मोमिनीन में होंगी, और ह्यूस्टन के बाद मोमिनीन में होंगी, वो समझ में आने वाली बात, उसमें आपको जरूरत भी नहीं है। एक साहब और बहुत अहम साहब, अपने बेटे का नाम और बहुत अहम बेटे, बस इससे ज्यादा मैं भी नाम नहीं ले रहा हूं, उन्होंने अपने बेटे का नाम अबुल कासिम रखा, इसलिए कि रिवायतों में है कि इमाम पाकिस्तान पर जब कब्जा करेंगे या फौज भेजेंगे, यहां के हाकिम या गवर्नर का नाम अबुल कासिम होगा, तो अपने बेटे का नाम अबुल कासिम रख दू, शायद यही गवर्नर बन जाए, इसे नाम रखने से नहीं बनता। वो 25 इस सिफतें जो बताई, वो जो अपनी औलाद और बेटे में पैदा कर ले, वो लश्कर इमाम का साथी बन जाएगा। नाम अगर रख लेगा तो नाम रखने से लश्कर इमाम में शमूलियत नहीं होगी। अब ये एक मसला मैंने जरा सा पॉजिटिव वे में समझाया इमाम के साथ, तो जो विलन है, जो नेगेटिव कैरेक्टर, हर दज्जाल के बारे में तो अब बहुत मशहूर हो गया कि दज्जाल आदमी का नाम नहीं, एक सिस्टम का नाम, क्योंकि दज्जाल की जो खसूसियात रिवायतों में आई, इसमें भी मेरा पूरा अशरा है, वक्त कम है, तो आप ये भी देख लीजिएगा, कभी मैं एक मिनट की बात को 10 दिन में पूरा करता हूं, और कभी 10 दिन की बात को 2 मिनट में कंप्लीट कर देता हूं। तरीके हैं मेरे पास, मजमे को सुलाने का तरीका भी मेरे पास है, और मजमे को जगाने का तरीका भी है, जैसे आज आपने देखा, सब कुछ है, लेकिन मैं ये देखता हूं कि इस वक्त मेरी शरई जिम्मेदारी क्या चीज बयान करना है। तो खुलासा ये है कि दज्जाल कहा कि आदमी का नाम नहीं है, हदीसों में नाम आया, बाप का नाम भी आया, ये भी आया कि वो कहां रहता, लेकिन जैसा कि मैंने कहा कि कितनी कमजोर और ज़ईफ हदीस है, जो असल हदीस है दज्जाल निशानियां बताई, एक ऐसे सिस्टम का नाम है, एक ऐसे सिस्टम का नाम जो उन चीजों को इस्तेमाल करेगा जो बहुत पहले जब इस्लाम आया था, उस वक्त दुश्मनान इस्लाम ने फौरन, एक वाकया देखते हैं, हमारे दुश्मन गुमराह हैं, जहन्नमी हैं,
शैतान के रास्ते पे चल रहा है लेकिन बेवकूफ नहीं है। ठीक है, उसको शरण अकल नहीं कहा जाता। मौला ने कहा मुआविया के पास अकल नहीं थी, मक्कारी थी, अय्यारी थी, शैतानत थी, अकल नहीं थी, लेकिन वो प्लानिंग करते। पाकिस्तान के खतीब ने जियाउलक के जमाने में जोश में आके एक बहुत बड़ी मजलिस में कह दिया, क्या आप क्या समझते आप हम पे अटैक करेंगे? आपको क्या पता पारा चिनार में पाकिस्तान की सरहद पे हम लोग बैठे हुए? जोश खिताबत में तो कह के चले गए। जियाउलक के जमाने में एक प्लानिंग के तहत अफगानिस्तान के तालिबान को ला के पारा चिनार के चारों तरफ बिठा दिया गया। अब वो पारा चिनार के साहिबान ईमान रोटियों के लाले पड़ रहे हैं, इसलिए कि वहां कोई चीज ना दवा जाती है ना खिदा जाती। वो खतीब ने जोश में आके पढ़ दिया, ये बहुत सारी चीजें जोश में पढ़ दी जाती हैं, दुश्मन एक एक जुमला हमारा सुन रहा। और जो फेसबुक का एक बहुत बड़ा नुकसान है, वो वाले नुकसान नहीं जिसको मैं इससे पहले पढ़ चुका हूं, इस तरफ आया ही नहीं, आज वो दज्जाल की वजह से थोड़ा सा आ जाना पड़ेगा, लेकिन एक बहुत बड़ा नुकसान ये इस फेसबुक के जरिए से ये पहचाना जाता। बाकायदा दुनिया की हर एजेंसी के पास साइकोलॉजी के माहिरीन बैठते हैं जो एक एक जुमले की मदद से भांपते हैं, ये आदमी आगे चल के हमारे लिए खतरा बनने वाला तो नहीं है, ये किस टाइप का आदमी है जो आम से मैसेजेस ट्विटर और फेसबुक पे एक दूसरे को भेजे जा रहे हैं। इंसानी नफ्सियात को जानने वालों को पता। देखिए अब मैं इंडिया की हिस्ट्री पे पहुंच रहा हूं, बहुत बहक रहा हूं आज, बहुत बहक रहा हूं उन काबिल एहतराम मोमिन की वजह से जिन्होंने कहा कि डबल पढ़ी। अब जब डबल पढ़ूंगा तो ये बातें आ जाएंगी। तो अब ये है कि बाबर मुगलिया सल्तनत शुरू हुई और उसने अपने बेटे हिमायूं को दावत में दावत हुई, सिपाहियों की दावत, कामयाबी हुई, दिल्ली फतह हुआ होगा या कोई और इलाका, दावत में बैठे उसने देखा कि एक सिपाही वो हलवा खाने की कोशिश कर रहा है, चमचा वमचा था नहीं, उसने एकदम से खंजर निकाला, खंजर से उसने हलवे का एक टुकड़ा काटा और खा लिया। उसने कहा इससे खबरदार रहना, जो खंजर की मदद से खाने पीने की चीजें इसका अमल बता रहा। और बाद में पता चला वही शेरशाह सूरी के नाम से हमारी किताबों में मशहूर है जिसने हिमायों पे हमला करके इस तरह उसे भगाया कि पहले तो पानी में डूब रहा था, निजाम सक्का ने बचाया, फिर वो ईरान गया। तो अब यह है कि ये जो दुश्मन होते हैं वो एक एक जुमला हमारा मॉनिटर करते हैं, वो हमारी आम सी गुफ्तगू एक तरीकाकार है। और मुझसे बेहतर आप जानते हैं प्रोफाइलिंग का, 10 सवाल करेंगे आपसे, रंग क्या पसंद है, फूल कौन सा पसंद है, फल, और इसमें पहचान लेंगे ये आदमी किसने चरका है। फेसबुक की मदद से हमारे आदमी उठाए जा रहे, हमारे आदमी मारे जा रहे, हमारे आदमी खरीदे जा रहे, ये सारा इसके अंदर है। लेकिन बहुत बड़ा मौजू और शायद मुझ जैसे मदरसे के मुल्ला के लिए इस पे ज्यादा बोलना भी मुनासिब नहीं, लेकिन दज्जाल एक ऐसे सिस्टम का नाम जो कुरान करीम में 1400 साल पहले रसूलुल्लाह के जमाने में आ गया, मदीने वाले रसूलुल्लाह को बड़े एहतराम से दावत दे के लाए थे, लेकिन कुरान ने कहा यही लोग रसूल को अकेला छोड़ के भागे। क्यों? एक तिजारत की वजह से और एक लाभो लाभ और इंटरटेनमेंट। वह इजा राओ तिजारत और लाह हुआ इन फसू लगी वह तरकू का कायमा, तुझे नमाज में अकेला छोड़ गए। मुस्लिम इब्ने अकील को मस्जिद कूफा में अकेला छोड़ा गया ईशा के बाद, उससे पहले कुरान रसूल के लिए गवाही दे रहा। दुश्मनों ने देखा ये दो चीजों में इतना अट्रैक्शन है कि मोहब्बत से बुलाने वाला भी साथ छोड़ जाता, पैसा लहव लाभ। और लहव लाभ में दो चीजें बहुत अहम, नंबर एक औरत की बेपर्दगी। लहव लाभ शुरू ही नहीं हो सकता जब तक कि औरत के सर से चादर उतार के उसे मर्दों के बराबर लाके ना बिठाया जाए। और दूसरी चीज है म्यूजिक। यही वजह है कि आप देखें आज कोई तकरीब, आज कोई जश्न, आज कोई खुशी हमारी बगैर म्यूजिक के नहीं हो सकती। लाभ लाभ में ये दो चीजें बहुत हैं। और दज्जाल की निशानियां, तो देखिए ये जो बातें मैंने कह दी हिजाब और म्यूजिक, ये तो मेरी पूरी पूरी मजलिस का उनवान है, एक मिनट में समेट रहा हूं, इसलिए कि इंशाल्लाह
ये जो मैंने ऐलान किया कि मैं आइंदा सालों में अल-गदीर नहीं आ पाऊंगा, ये ना अल-गदीर की इंतजामिया से कोई इख्तलाफ है? बेचारे बिलावजह अपने आप को गिल्टी कॉन्शियस महसूस कर रहे थे, चार पांच दिन बड़े शर्मिंदा शर्मिंदा रहे ये इंतजामिया के लोग। और ना ही मेरा साहिबान ईमान से कोई इख्तलाफ है कि जी मजमा जो है मजलिस में आता है अजीब अंदाज से आता। वो जो मैंने दो चार दिन कहा आप लोग बहुत मुअद्दब और बाअदब बैठते हैं ना खामोश, आप पूछ लीजिए। ये खारादर के लोग नजर आ रहे, मैं आदि ही ऐसे मजमे का हूं, उसी में मुझे ज्यादा मजा आता, मेरा सिलसिला बयान जो है वो कट जाता। तो मेरे लिए ना आप हजरात का कोई मसला ना इनका कुछ और मसले, कुछ कानूनी मसले, बस इससे ज्यादा नहीं कह रहा हूं। तो कभी इसके बाद अगर मुलाकात हुई तो दज्जाल पे अशरा है, यहां मुख्तसर बात, दज्जाल की तीन बातें हैं ना, उसके साथ बेपर्दा औरतें होंगी, उसके साथ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट होंगे, उसके साथ लोगों को प्रोवाइड करने के लिए रोटियां होंगी। और मेरी 5 साल पहले की वो 5 स्पीचेस शहजादी कोनैन की शहादत के मौके पर, आखिरी जमाने में डॉलर और पाउंड के बिल या नोट मसला नहीं होंगे, क्रेडिट कार्ड प्लास्टिक करेंसी मसला नहीं होगी, गोल्ड और सिल्वर मसला नहीं होगा, रोटी मसला होगी, फूड स्टेपल ही नहीं मिलेगा। आज सोना लेके उछालते फिर रहे, अरे भाई सोना लो रोटी दो, और किसी के पास आटा ही नहीं है। तो खैर अब ये दज्जाल ये तीन चीजें लाएगा जो 1400 साल पहले मुसलमान देख चुका वह इजा रहा तिजारतन और लहवा, कि जब मदीने के अंदर कोई तिजारत का मसला होता था और मदीने में कोई इंटरटेनमेंट का मसला होता था, रसूल के पीछे मस्जिद नबवी में जुमे की नमाज पढ़ने वाले रसूल को छोड़ के भाग खड़े होते थे, दुश्मन ने पकड़ लिए बात। ये तरीका है जब रसूल जैसे अफजल को लोग इन चीजों की वजह से छोड़ देते हैं, तो यही तरीका इख्तियार करना आखिरी रसूल के जमाने का तरीका आखिरी इमाम के जमाने में इख्तियार करना। चुनाचे आप देखें कि बगैर किसी वजह के म्यूजिक को बहुत ज्यादा प्रमोट किया जा रहा है, जहां कोई ताल्लुक भी नहीं है म्यूजिक का। रेजर ब्लेड भी अगर बेचा जाएगा तो दो औरतें ठुमक के गाना गाते हुए उस ब्लेड को बेचने की बात कर रही, ना औरत का इससे कोई ताल्लुक ना म्यूजिक का इससे, हर चीज के अंदर। ये तो बहुत बड़ा एक मौजू, मैंने बहुत भारी पत्थर उठा लिया, मैं यहीं इसको रख देता हूं और आगे बढ़ाता हूं बात, कि दज्जाल एक ऐसे सिस्टम का नाम, कोयटा के शोहदा के लाशें लेकर अलमदार रोड के ऊपर आज 38 घंटे बल्कि अब तो 42 घंटे हो गए, 2 दिन से लोग बैठे हुए, मगर अब वो 1-1 घंटे का हिसाब तो जरा मुश्किल है, उसमें मुझे जरा लुकमा न दीजिए, मैं कहीं का कहीं निकल जाऊंगा। लेकिन खुलासा यह है कि ह्यूस्टन के साहिबान ईमान की भी तो कोई जिम्मेदारी है ना, ये लाशें खाली कोयटा के अलमदार रोड पे जिनके घरों के उठे खाली वो नहीं बैठे, पूरा शहर इस वक्त निकल के आ गया। और मैं आपको जाती तौर पर बताऊं, मैं तो उसी मुल्क का रहने वाला और बार बार वहां जाने वाला, बरादरान अहले सुन्नत की भी एक खासी माकूल तादाद इसमें हमारे साथ, वो कहते हैं ये शिया सुन्नी मसला नहीं, तो इंसानियत और हैवानियत का मसला है। वो आए हैं हमारे साथ, बैठे हुए वो हमारे साथ कई शहरों में, लेकिन हम लोग मोरल सपोर्ट भी करने को तैयार ना, और बात वो भी नहीं है, और वही गलतियां किए जा रहे हों जो दुश्मन ने बहुत पहले हमारी गलतियां भांप के हमको इस मंजिल पे पहुंचा दिया। अब जो इस वक्त तो कोई आदमी नहीं आया, लेकिन कोई नया आदमी आता तो शायद वो ये समझता कि मौलाना ये कह रहे हैं कोयटा वालों पर जो कुछ हो रहा है वो उनकी गलतियों से हो रहा है। नहीं, ये मकसद नहीं है, मैं वजाहत कर चुका हूं। क्या यहां भी अभी तक की बात तो लोगों को पसंद आती या बुरी लगती, और यही बात कहने के लिए मैंने 1.5 घंटा आपका लिया, अभी 1 घंटा लिया है 55 मिनट, अभी मजीद लूंगा 1/2 घंटा। तो यही बात कहने के लिए कि वहां इतनी कुर्बानियां दी जाए, यहां शादी और बर्थडे पार्टी में म्यूजिक नहीं छोड़ी जा सके, देखिएगा या मेजा खत्म होंगे और किसी के यहां शादी होगी वही डांस चलेगा, वही म्यूजिक चलेगी, वही बेहिजाब औरतों की मिस गैदरिंग चलेगी, वही साहिबान ईमान के झगड़े चलेंगे जो हमारा दिमाग खराब कर देते। उसने हमारा हक मार लिया, उसने हमारा पैसा खा लिया, उसने बिजनेस में ये जुल्म किया, उसने कर्जे में ये जुल्म किया। ये दज्जाल उस सिस्टम का नाम जो आपको पैसे और इंटरटेनमेंट पैसा उलझाता है, मगर
दज्जाल की बात तो इसलिए आ गई कि ये वाजे करूं कि इस्लाम नाम लेने में इंटरेस्टेड नहीं, नाम बदले भी जा सकते। अगर दज्जाल का नाम आया कि उसका नाम उस्मान होगा तो अब जो दज्जाल आएगा वो अपना नाम अली रख के आ जाएगा, नाम बदलने में क्या जाता। पाकिस्तान में साहिबान ईमान के टॉप ऑफ द लिस्ट दुश्मनों सिपाह साहबा के लीडर का नाम अली शेर हैदरी था। क्या पक्का मोमिनों जैसा नाम है? एक एक लफ्ज से ईमान टपक रहा। मैंने इसलिए कहा कि दज्जाल को नाम बदलने में क्या देर लगती। हम नाम में नहीं उलझे हैं, उसकी पहचान। लेकिन दज्जाल आज का मौजू नहीं है, उससे पहले सुफियानी। क्योंकि दज्जाल सीरिया से नहीं आएगा, सुफियानी सीरिया से आएगा। और सीरिया के हालात, एक करबला क्वेटा में, एक करबला सीरिया में। और देखिए इन दो वाकयात के नतीजे में क्या बहरीन बिल्कुल आउट ऑफ फोकस नहीं हो गया? क्या सऊदी अरब के ईस्टर्न प्रोविंस में जो साहिबान ईमान पे मुश्किल तरीन टाइम आ गया, बिल्कुल आउट ऑफ फोकस नहीं हो गया? इतनी खबर भी नहीं मिलती है कि वहां क्या हो रहा है, और इस मौके से वो पूरा फायदा उठा रहे हैं। जब देखा कि जो थोड़ा बहुत प्रेशर बिल्ड कर सकते हैं जो लोग, वो दूसरी जानिब लगे हैं, तो कहा इनकी गैर मौजूदगी में जितना ज्यादा अपने मकसद को हासिल कर सकते हो हासिल करो। और आप हजरात भी यही कहेंगे कि मौलाना हम इंसान हैं, एक वक्त में कहां कहां किस तरफ देखें। और इसी मौके पे मैं एक जुमला और कह रहा हूं, क्योंकि कई सालों के लिए ह्यूस्टन को अलविदा, इसलिए ये आखिरी में जाते जाते मौलाए मुत्तकियान अमीर मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहि अफ़ज़लुस्सलातु वस्सलाम, आखिरी वसीयत नामों में से एक, 21 रमजान को अपने बेटे हसन और हुसैन को आखिरी वसीयतें की थी। कल मौला की आखिरी वसीयत असहाब के नाम आई थी, अजबक इब्ने नुबाता और हुजूर इब्ने अदी, आज औलाद के नाम। उसका जुमला बिल्कुल शुरू में, उसी कुमा बे तक्वल्लाह व नज़्म हमरे कुमा, हसन हुसैन बेटा मैं वसीयत करता हूं अल्लाह से डरते रहना, अपने कामों को बड़े ऑर्गेनाइज वे में करना। कि ये जो हमको एक मसला लगता है कि क्वेटा को देखें, कि सीरिया को देखें, कि डेरा इस्माइल खान को देखें, कि बहरीन को देखें, कि दम्माम को देखें, कहां कहां देखें, हम अकेले हैं। ये मसला इसलिए लगता है कि हमारी कौम ऑर्गेनाइज तरीके से काम करना भूल गई। चंद लोग सारा बोझ अपने आप पे ले लेते हैं, वो क्या करें। एक तरीका होता है काम करने का, जो मैंने 3 दिन पहले पैगंबर की सीरत रिसालत के हवाले से मर्दों को भी, औरतों को भी, बच्चों को भी, हर एक को इन्वॉल्व करके हर एक को एक जिम्मेदारी दी जाएगी। सकीना का काम है जिंदाने शाम में रोके हुसैनियत की तबलीग करना, और असगर का काम है कि मैदान करबला में अपने मासूम तबस्सुम के जरिए हुसैनियत को फैलाना। अब ये एक डिवीजन ऑफ वर्क। और एक जुमला मैं बड़ा खतरनाक कह रहा हूं, लेकिन इसको समझाने का वक्त नहीं है, और अगर आप मेरी अपनी अब तक की पूरी तकरीर से इत्तेफाक करके इससे इख्तिलाफ करें तो वो भी आपको हक है, बाद में समझाऊं। और ये ऑर्गेनाइज वर्क, मौला का जुमला, हसन हुसैन बेटा मैं तुम्हें तकवे की नसीहत करता हूं, कामों को बहुत ही डिसिप्लिन और ऑर्गेनाइज वे में करना। यह अफरा तफरी बेतरतीबी नहीं। एक खबर बहरीन से आ गई, एक मेल वहां की भेज दी, एक खबर दमाम से आ गई, 2 मेल वहां की भेज दी, एक खबर क्वेटा से आ गई, 4 तस्वीरें वहां की भेज दी। नहीं, हर जगह पर, हर शहर में। हमारे यहां खाली यूनिटी नहीं है, यूनिटी के बाद फिर आगे बढ़कर एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन, कि किस तरह से दीन का काम करना। हम सब एक इमाम के नौकर हैं, हम सब एक फौज के सिपाही हैं। अपने सारे जाती इख्तिलाफ और झगड़े खत्म करके हमें यह सोचना, कुछ इधर, कुछ उस मुहाज पर, कुछ उस मुहाज पर, अलग अलग। अब ये बातें बहुत लंबी हो रही हैं, मैं इसको जल्दी से समेट रहा हूं। एक जुमला, और इसके लिए लीडरशिप बहुत जरूरी। और लीडरशिप पे पहला हमला दुश्मन ने किया मर्जियत के ऊपर, एतराजात के जरिए। एक छोटा सा मसला नहीं था कि जी एक गुरोह खड़ा हो गया, उसने कहा हमें किसी मर्जी की जरूरत नहीं। ये कहां था इतने सालों से, कहां छुपा बैठा था, और उस वक्त क्यों आया जब शियत इनकलाब ईरान और इराक की कामयाबी के बाद ताकतवर हो रही, और सीरिया में भी बहुत ताकतवर शियत थी। आपने खुद अपनी आंखों से 40 की जियारत में सीरिया का माहौल देखा, आपने खुद सीरिया के हौज़ा इल्मिया में उलमा और तालिबे इल्मों को देखा,
उस वक्त ऐसे गुरु निकल के क्यों आते हैं? लेकिन मैंने कहा ना कि ये जुमला, लोग कहेंगे बाकी बातें बहुत अच्छी थी, आगे ना घूम फिर के मर्जियत पर। मैं खुद कोई मर्जी नहीं, मैं अपनी दखली तो करवा नहीं रहा हूं आपसे, मैं तो कॉमन सेंस की बात कर रहा हूं कि जहां यूनिटी और डिविजन ऑफ वर्क की बात होगी वहां पे एक ऑर्गेनाइज मेमिक लीडर चाहिए होगा, वो एक अलग मौजू। लेकिन बात यह हो रही थी कि सीरिया देखते ही देखते एक तरह से जाहिरी एतबार से कह रहा हूं उजड़ गया। उसी जैनबिया को जाके देखिए आप कितने जाहिरी ना थे, और इंशाल्लाह पहले से यह बेहतर होगा। करबला में भी मुतवक्किल से लेकर सद्दाम तक ने कितने मजालिम किए, आज उनका नामो निशान भी नहीं। कभी जिक्र आता है तो हमारे मेंबर से आ जाता है, उनके चाहने वाले या उनके मानने वाले कोई नहीं है दुनिया में। तो सीरिया भी इससे बेहतर होगा, लेकिन जिस टाइम में हम हैं उस वक्त आंखें खोल के देखो हो क्या रहा। सुफियानी, उसका नाम या ये सुफियानी से मतलब अबू सुफियान की औलाद होना जरूरी नहीं। अबू सुफियान की औलाद में यजीद का बेटा मुआविया था, जो हक के लिए इतना बड़ा जिहाद कर गया, जो बात साहिबान ईमान भी नहीं करते जो इमाम की औलाद में होते। मिजाज, नजरियात, अकीदा, वो था अबू सुफियान वाला। सुफियानी कहोगा, सुफियानी के बारे में नाम से ज्यादा उसकी तीन पहचान बताई गई। पहली पहचान बहुत मशहूर और मेंबरों से इतनी पढ़ी जा रही है, क्योंकि हर 15 दिन के बाद आप ये वाकई अखबार में पढ़ते हैं, या शायद अब अखबार का जमाना खत्म हो गया, इंटरनेट पे देखते हैं। फला जगह गाड़ी रोकी गई, शिनाख्ती कार्ड, आईडी कार्ड, नाम पढ़ पढ़ के शहीद किया जा रहा। सुफियानी के बारे में 1974 में मैंने पहली मजलिस बड़ा इमामबाड़ा खारदर में पढ़ी थी, और उस वक्त जब मैं ये हदीस पढ़ रहा था मैं खुद, तो मेरे जहन में भी नहीं था, मैं सोच रहा था ये कोई 500 साल बाद की बात है। मैंने सोचा उस वक्त भी कि 1974 में दुनिया इतनी पढ़ी लिखी और सिविलाइज्ड और कल्चर्ड है, अब ये वापस तो नहीं जाएगी ना अपने पुराने रास्ते में। वो ये हदीस ये थी कि इमाम ने फरमाया सुफियानी पहला कानून ये बनाएगा, हर उस आदमी को कत्ल कर दो जिसका नाम अली है, हसन है, हुसैन है, जाफर है, फातिमा है, जैनब। मैंने कहा ये नाम पर कत्ल करना, 74 की बात कर रहा हूं, आप में से जो 74 में कराची में थे याद है कैसा बेहतरीन शहर था कराची, क्या बेहतरीन शहर था क्वेटा, जिंदगी का एक मजा था। और उस वक्त मैं हदीस पढ़ रहा हूं कि दुनिया इतनी तरक्की कर गई है, अब ये कोई 100 साल बाद शायद कोई ऐसा माहौल बन। मुझको क्या मालूम था कि अपनी आंखों के सामने 35 साल के अंदर अंदर ये मंजर इस तरह से देख लूंगा। ये बेहया और बेगैरत लोग खाली इस पे अमल नहीं करते हैं, पोज बना बना के अपनी वीडियो बना के यूट्यूब पर अपलोड कराते हैं। यानी इतनी हया भी और इतनी शर्म भी नहीं रही। हो रहा है ना कि नाम देखा जाता। सुफियानी के बारे में नाम के हवाले से एक बात आई है जो हमने पाकिस्तान में देखा, पाकिस्तान में कितने ही गैर शिया मारे गए क्योंकि नाम फातिमा था, नाम अली था, गैर शिया था। तो सुफियानी के बारे में हदीस है कि जब वो ये हुक्म जारी करेगा 6 नाम वालों को कत्ल कर दो, तो उसके बाद सिपाही कहेंगे मगर पहले हम ये तो देख ले कि वो इनके मानने वाले हैं कि नहीं, ये खाली नाम से कैसे कत्ल करे। कहा कि नहीं, नाम से कत्ल करो, अगर उसका ये नाम है किसी का, और मसलन वाली को इमाम नहीं मानता मगर उसने नाम अपना रखा, इसका मतलब अली से उसको कोई अकीदत है, थोड़ी सी अटैचमेंट है, जो अली से जरा से भी अकीदत रखता है वाजिबुल कत्ल शिया हो के ना हो। ये अल्फाज मेरे हैं, हदीस इमाम की है, ये पहली बात सुफियानी की। दूसरी बात क्या बताई गई, दूसरी बात यही तो बताई गई ना सुफियानी की पहचान, साहिबान ईमान का इस तरह का कत्लेआम करेगा कि हर इलाके में मुहावेरतन नहीं हकीकतन खून की नदियां बहेंगी, मस्जिद कूफा में इतना खून होगा कि घुटनों घुटनों खून में से चल के जाना पड़ेगा। पहले मस्जिद कूफा की जमीन कच्ची थी, खून या पानी डाले तो वो जज्बी होता था, अब तो ऐसा उसको बना दिया गया और किसी और ने बनाया। और हदीस एक और भी है कि इमाम जमाने के इमाम आके मस्जिद कूफा को तोड़ेंगे, तो अब समझ में भी आ रहा है कि क्यों तोड़ेंगे। लेकिन ये खून की नदियां मस्जिद कूफा तो इसलिए इमाम ने फरमाया कि उस वक्त इमाम
छठे इमाम हीरा में कैद थे जो कूफे के करीब, लेकिन ये सारी दुनिया का माहौल हो। जो 119 लाशें क्वेटा में गिरे हैं, तो आप खुद अंदाजा करें बगैर कोई वीडियो देखे हुए कि किस अंदाज से साहिबान ईमान का खून वहां बहता नजर आ रहा हो। सुफियानी की खास बात ये मालूम है ना आपको कि ये जालिम किस तरह से मारते, इसीलिए मैंने कहा खून में से गुजरना ये मुहावरा भी है, हकीकत होगी। ऐसा नहीं कि गोली मारी और खत्म, ये इस तरह से गला काटते हैं कि बाकायदा खून जमा होता। क्या मैं पढ़ूं मुझसे पढ़ा ना जाए, क्या आप सुने आपसे सुना जाए, क्या आप YouTube पे देखें आपसे देखा ना जाए। कभी हम सोच सकते थे 1975 में कि जमाना इस तरह वापस आएगा कि बकरे की तरह से दोबारा आदमियों को जबह किया जाने लगेगा, और एक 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 वाकया नहीं सैकड़ों। अरे सीरिया की जो आजादी की फौज है किस बेदर्दी के साथ वहां भी गले काट काट के जबह कर रही है। और तीसरी बात, सुफियानी की एक तीसरी पहचान यह बताई गई, ये बहुत कम पहले पढ़ी जाती थी क्योंकि हमारे जहन में भी नहीं था। वो पहचान यह है कि उसका साथ देने वाले लीबिया और ट्यूनिस से आएंगे। अब ये किस वक्त एक गुरु है, वैशी गुरु है, खोले बयाबानी दो चार पांच नहीं सैकड़ों, यही अफगानिस्तान में थे, यही पाकिस्तान भेजे गए, यही वहां से लीबिया भेजे गए जब आज कसाबी के खिलाफ मूवमेंट चल रहा, यही मिस्र भेजे गए मुबारक के खिलाफ, सेम फेसेस, यही लीबिया भेज दिए गए, यही शाम भेज दिए गए, पूरे पूरे प्लेन भर के जा रहे। मैं एक लीगल डॉक्यूमेंट, पासपोर्ट सही, वीजा, हर चीज मेरी सही, उसे लेके चलता हूं दुनिया के हर एयरपोर्ट पे। टफ टाइम होता इमिग्रेशन को क्रॉस करना, आंखें चेक हो रही है, फिंगरप्रिंट चेक हो रहे हैं, कंप्यूटर में रिकॉर्ड देखा जा रहा है, कई चीजें टैली की जा रही है एक एक सफर में। और ये सैकड़ों की तादाद में खोले भयाबानी यहां से वहां गया, वहां से वहां गया, वहां से वहां गए, ये लीबिया से और मिस्र से फारिग होकर शाम भिजवाए गए। और जो दुश्मन समझ रहा है कि जब ये शाम से फारिग होंगे तो फिर इन्हें कहां भिजवाना है, उसी इलाके में कहीं। सुफियानी की फौज का रास्ता अब आप देखिए तो समझ में आएगा। ये सब बताने का वक्त नहीं था मेरे पास, ये तो एक बरादर मोमिन ने जरा मुझे जोश दिला दिया, तो मैं बात को समेटता हूं। लेकिन इसमें ये बात भी जहन में रखिएगा कि एक तो ये होता है ना कि आदमी कोई मूवमेंट चलाए, उसका जो असल एजेंडा है उसको छुपाए, पब्लिक को बेवकूफ बनाने के लिए कुछ और कहे, क्योंकि यहां पाकिस्तान के खासे लोग नजर आ रहे हैं आज। जियाउलहक ने हमेशा कहा मैं इस्लाम की खिदमत करना चाहता हूं, हर एक को पता था इसका हिडन एजेंडा कुछ और है। लेकिन इससे पहले बनू अब्बास, अब आप हजरात समझ गए होंगे कि बनू अब्बास का नाम मैंने इसलिए भी लिया कि मिसाल देना, इसलिए भी लेना लिया है कि बनू अब्बास से आठवें इमाम पे जाना जो मेरा वादा था, मुख्तसर से ही कुछ बातें करना। बनू अब्बास नारा यही लगाए ना कि रिजा ले आले मोहम्मद, हम आले मोहम्मद का इंतकाम लेना चाहते, हिडन एजेंडा था इख्तदार कब्जा। तो अब ये तो दुनिया में बहुत गुजरा, ये जालिम और वैशी वो जो अपना एजेंडा छुपाते भी नहीं है, अलल ऐलान कह रहे हैं कि हम ये सब क्यों कर रहे हैं। सीरिया के बारे में उनका पहला यह है कि जब हुकूमत हमारे हाथ में आएगी पहला काम यह करेंगे कि जैनबिया में जनाबे जैनब के रोजे को डिमोलिश करके नामो निशान मिटाएंगे। ये साफ साफ कह रहे हैं, छुपा के बात नहीं कर रहे। वहाबियत का तो अकीदा यही है ना, उसको बढ़ाते कि यह अकीदा है, अल्लाह ने इख्तदार हमको दिया, हम पर वाजिब है इस पर अमल करना, क्योंकि यह शिर्क और बिदअतों का मरकज बना। और जैसा मैंने लास्ट ईयर एक जुमला कहा था कि मिस्र में जब मुबारक के खिलाफ ये लोग कामयाब हुए, पहला काम यही किया कि मिस्र के अंदर जो जनाब जैनब का रोजा उस पर अटैक हुआ, और मिस्र में जो मस्जिद रास है जहां इमाम हुसैन का सर दफन है एक रिवायत के मुताबिक उस पर हमला किया, और जब एक सबसे अहम जियारत है सय्यदा नफीसा की उस पर हमला किया। वो वही बात जो मैं पाकिस्तान के लिए कह रहा हूं, मिस्र के बरादरान अहले सुन्नत आ गए डिफेंड करने के लिए,
जामेतुल अजहर का फतवा आ गया, ये अमल हराम है, फतवा अलग चीज है, लोग भी आ गए, हम नहीं रोजों पे हाथ नहीं डालने देंगे। वहां से उनको भाग के सीरिया आना पड़ा, सीरिया में आज भी एजेंडे में टॉप ऑफ द लिस्ट है ज़ैनबिया का खातिमा। जैसा कि मैंने कहा, ये खाली कहने वाले नहीं है, ये करने वाले भी। अगर ये कहा कि रोजे गलत है तो जन्नतुल बकी के सारे रोजे हमारे आपकी आंखों के सामने तोड़ दिए इन्होंने। और अब जो मदीने की मस्जिद का नया एक्सटेंशन प्लान है तो उसमें रोजे रसूल तोड़ने की बात भी हो रही, अलबत्ता बड़ी एक प्रैक्टिस के साथ जिसका आज वक्त नहीं। मैं तो हर साल जाता हूं ना, मैं तो उनका तरीका देख रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह हर साल जाता हूं, उनका तरीका देख रहा हूं। वो बात अलग है, सीरिया की बात कर रहा हूं, इधर पाकिस्तान उधर सीरिया। मगर ताज्जुब की बात यह होगी कि दोनों जगह पे साहिबान ईमान अपना खून दे रहे हैं जिस शियत के नाम पर। ह्यूस्टन में उस शियत के वाजिबात पर भी अमल करने को मोमिन तैयार न हो। मुझे इस मौके पे खाना में रिजाई का एक जुमला पढ़ना था जो मैं अक्सर मजलिसों में पढ़ता हूं। अब वक्त बहुत कम रह गया है क्योंकि इमाम रजा के हालात तो आए नहीं, चाहे मसाइब में सही, वादा तो अपना पूरा करना है मुझे, लेकिन फिर भी जुमला सुन लीजिए। और ये पूरी तफसील के साथ वाकया मैं घरों की मजलिस में पढ़ता हूं। ईरान के शहीद सरबराह मुमलिकत मोहम्मद अली रिजाई अपने प्राइम मिनिस्टर जवाद बाहुनर के साथ बम के धमाके में इस तरह से शहीद हुए कि लाशें पहचाने नहीं जा रहे थे। डेंटिस्ट ने दांतों की मदद से बताया ये किसका लाशा, वो किसका लाशा, और ये लाशा घर आया। उनकी बेवा एक दफा पाकिस्तान उलमा के डेलीगेशन के साथ इसलिए आई थी जो इस नौ मजालिस में हमारा उनवान था शुरू दिन से, ये करबला का जिहाद खाली मर्दों के लिए नहीं, औरतों को भी अपना रोल अंजाम देना, औरतों से खिताब करना। एक मीटिंग उनकी पाकिस्तान के रिलीजियस स्कूल्स के स्टूडेंट से हुई थी, मैं उस वक्त स्टूडेंट था, बहुत सारे लोग कहे थे, मैं भी एक कोने में बैठा था। उन्होंने कहा कि जब मेरे शौहर का लाशा आया तो ये हालत थी कि पहचाना नहीं जा रहा था, मैं रोई नहीं, शहीद शहीद की बेवा, मेरे बच्चे यतीम हो गए, कोई 9 साल का, कोई 10 साल का, कोई 12 साल का, बहुत छोटी उम्र का बच्चा, बाप मर जाए उसको पता भी नहीं होता, उसको बहलाना आसान, बहुत मैच्योर एज का बच्चा हो उसको भी, लेकिन ये बड़ी खतरनाक उम्र। स्कूल जाते हैं, दोस्त हैं, सहेलियां हैं, आज बाबा हमारे लिए ये लाए, आज बाबा हमारे लिए लाए, जब ये बच्चे आके हमसे पूछते हैं कि हमारा बाबा कहां गए, कैसा मां का कलेजा टुकड़े टुकड़े होता होगा। कहा मैंने कोई गम नहीं किया, करबला वालों के रास्ते पे चलते हुए मेरा शौहर मारा गया, मैं रोई तो कराची आके रोई। जब मैंने देखा कि जहां मैं तकरीर करने जा रही थी अंजुमन हुसैनिया ईरानियान, मैं वहां से तकरीर करके आ रही थी, और उस दिन वहां कोई शादी भी थी, उस शादी में शिरकत के लिए जो खवातीन आ रही, नंगे लिबास, साड़ी और ब्लाउज, पूरे मेकअप बन ठन के, मैंने दिल में सोचा इस्लाम क्या है, ये इस्लाम है या वो इस्लाम है जिसके लिए मेरा शौहर मारा जाता, जिसके लिए मेरा सुहाग उजड़ जाता है, जिसके लिए मेरे बच्चों की यतीमी में बर्दाश्त करती हूं। अगर ये इतना ही आसान इस्लाम है, और इसी का नाम इस्लाम है कि हुक्म खुदा का मजाक उड़ाते हुए घर से निकलो, तो अब ये उनका जुमला नहीं है, ये मेरा जुमला, तो हम तो बेवकूफ हैं कि हमने उसकी खातिर अपने बच्चों को यतीम भी कर लिया, अपनी औरतों को बेवा भी कर लिया। कहा मैं उस दिन रोई और इतना रोई, अगर वो इस वक्त शोहदा की बेवाएं, कोयटा के शोहदा की बेवाएं, कोयटा के शोहदा की बेटियां, कोयटा के शोहदा की मां, एले और ह्यूस्टन और ये जर्सी की हमारी शादियों में आके बैठी तो क्या सोचेंगे। वो इस्लाम है जिसके लिए हम 119 लाशें सड़क पे रख के बैठे, 86 लाशें, कुछ लाशें दफन हो गए जो पंजाब के कुछ इलाके के थे, या ये इस्लाम, ये शिकवा ये शोहदा तो नहीं करेंगे, ये शिकवा ज़ैनब कुबरा करेंगे, ये शिकवा रबाब करेगी, ये शिकवा नन्नी सकीना करेगी, ये शिकवा इमाम तकी करेंगे। इमाम तकी वो इमाम है जो
आज के दिन यतीम हुए। 29th सफर अगर आठवें इमाम की शहादत की तीन में मशहूर में से एक तारीख मानी जाए तो आज आठवें इमाम शहीद होके दफन हुए, नवा इमाम यतीम हुआ। दस्तूर दुनिया और तरीका है कि जो यतीम होता है उसके दरवाजे पे जाके पुरसा दिया जाता, ठीक है। करबला में इस दस्तूर पे अमल नहीं किया गया, पुरसा नहीं दिया गया, खेमे जलाए गए, चादरें छीनी गई, बच्चियों के तमाचे लगाए गए। लेकिन हम तो साहिब ईमान ना, हमें तो आज जाके अपने नवे, लेकिन नहीं, अभी मैं रोकता हूं मसाहिब से, पहले एक जुमला, मसाहिब पे आ गया लेकिन एक जुमला, और वो ये कि इस्लाम कुर्बानियां चाहता। अब जब हर जगह के हालात के तहत यहां आपकी कुर्बानी यही है कि जान नहीं देना, एक ऑर्गेनाइज वे में अवेयरनेस पैदा करना यहां के लोगों में, सेनेट, कांग्रेस, कांग्रेसमैन, सेनेट के जो कामयाब, जहां जहां आपका कोई असर चलता, असर क्या, यहां तो खाली एक खत आप लिखे तो उसका भी एंट्री होगी, फाइल में जमा होगा, आपको एक रिप्लाई भी आएगा, थैंक यू वेरी मच फॉर फला फला, यही काम करे। ये जो एक एक खत और एक एक ईमेल होती है ना, ये जमा होकर इनकलाब ला सकती है, बशर्ते कि हम इन चीजों की अहमियत को समझें। जो हमारे कंपिटेटर हैं वो किस तरह से काम कर रहे हैं, वो इसी इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को इस्तेमाल कर रहे हैं। अब हैं कुछ बच्चे और नौजवान, लेकिन मेरा कहना यह कि सब बेतरतीब काम हो रहा है, और इस अंदाज से कि आप कोयटा तो सब कोयटा पे लगे, बहरन किसी की जानिब नहीं, वो भी बहुत जरूरी, ये भी जरूरी, वो भी जरूरी, वो भी जरूरी, मगर बस अब एक जुमला और इसके बाद मसाहिब और उसके दरमियान आपसे एक रिक्वेस्ट, मगर ये सारी चीजों के लिए, ये अवेयरनेस, ये यूनिटी, ये डिसिप्लिन काम, इसके लिए हमारी मस्जिद, हमारे इस्लामिक सेंटर, हमारे इमामबाड़े बहुत अहम। एक यही वो जगह है कि जहां पे इस्लाम आपको बाकायदा जीता जागता नजर आएगा, यहां से बाहर मेन रोड पे जाएंगे डिफरेंट माहौल, इसको जितना आप ताकतवर कर सकते। अलगदीर की इंतजामिया का हमेशा एक तरीकेकार है, आज भी इस पे अमल कर रहे, कोई डोनेशन या फंड राइजिंग के बारे में शायद कुछ बच्चे, क्या क्या तरीका है, हमसे मुझसे कहा गया था कि वो कुछ बॉक्स या चादर लेके कोई घूमेगा, मुझे तो कोई नजर नहीं आ रहा। अच्छा टेबल पर, मैंने टेबल पे तो रोज बैठते हैं, आज मुझसे कहा गया था कि मजलिस के बीच में आप एक मिनट के लिए रुकिए। अच्छा अच्छा वो आ गया, वो पहले ही चला गया, अपना काम कर गया, यही इतनी ही तेजी कौम में होना चाहिए, ये मस्जिद ये इमामबाड़े इसको ताकतवर करना। मगर ये भी याद रखिए, ये मेरा सारी जिंदगी का तजुर्बा, तारीख पढ़ के कह रहा हूं, ये हमारे सेंटर और इमामबाड़े ताकतवर नहीं हो सकते जब तक कि इसमें आजादारी को अहमियत के साथ न मनाया जाए। इसे खाली खाली ऑडिटोरियम न बना दीजिए कि तकरीरें हुई, तकरीर करके स्पीकर चला गया, नहीं, जो रूहानियत उन चंद आंसुओं से मिलती। जो जुमला मैंने मजलिस के बीच में कहा उसको और ज्यादा मैं बदल के आपके सामने पेश करूं, इस्लाम शहीदों के खून से फलता फूलता, नहीं शहीद का खून ही नहीं, अहले बैत के गम में बहाए हुए आंसू भी, ये पानी है जो इस्लाम को सरसब्ज और शादाब रखता। आजकल इसके खिलाफ हमारी कौम में बहुत मूवमेंट चल रहा, आज हम पुरसा दीन अपने नवे इमाम की बारगाह में जा रहे, मौला नवे इमाम आज आप यतीम हो गए, आज आपका बाबा मारा गया, मामून रशीद ने कल रात को जो गुजर गई, आठवें इमाम को महल में बुला के अंगूरों की दावत के जरिए से जहर दिया, इमाम ने पहले से अपने गुलाम से कह दिया कि मैं जा रहा हूं, जब वापस आऊंगा तो मुझसे कोई बात ना करना, मैं अपने कमरे में जाऊंगा, दरवाजा बंद हो जाएगा, दरवाजा ना खोलना, अंदर से आवाजें आएंगी, खबरदार आगे ना बढ़ना, जब दरवाजा खुद ब खुद खुल जाए तो जाके मामून को बताना। और जब मामून के सामने गए तो वहां भी अंगूर एक ऐसी दुआ पढ़ के खाए गए जो किसी किताब में भी नहीं है, इन्ना लिल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन रिज़न बिक़ज़ाइक व तस्लीमन लिअम्रिक,
खाना खाएं या पानी पिए ये दुआ नहीं है किसी किताब में, ये वही इमाम मासूम पढ़ेगा जिसे पता कि इस अंगूर का मकसद क्या। गुलाम कहता भी है कि मैंने देखा कि जब मेरे इमाम आए तो लड़खड़ाते हुए आ रहे हैं, मेरा दिल चाहा आगे बढ़ के पूछूं मौला क्या हालत है, मना कर दिया। कमरे का दरवाजा बंद हो गया, कुछ आवाजें तो आने लगी, और अगर आम हालात होते मैं तड़प के दरवाजा खोल के देखता कि मेरा आका और मौला कमरे में अकेला, ये आवाजें कैसी। मगर पहले से रोका गया था। थोड़ी देर बाद दरवाजा खोला, मैंने देखा मेरे आका और मौला का जनाजा तैयार रखा, गुसल हो गया, कफन पहना दिया गया, और एक नौजवान सरहाने बैठा हुआ रो रहा। मैं घबरा गया, बंद कमरे में ये कौन नौजवान है, पूछा आप कौन है, जवाब दिया कि आज से मैं तुम्हारा इमाम वक्त हूं, ये मेरे बाबा का लाशा है, मैं बाबा को गुस्ल कफन देने मदीने से यहां आया। मेरे नवे इमाम की उम्र क्या थी, 7 साल या 8 साल। 195 हिजरा में नवे इमाम पैदा हुए, 203 हिजरा का ये वाकया, 8 साल। मौला नवे इमाम आप यतीम हुए, आपकी यतीमी में पुरसा देने अलकदीर में आज की रात जमा ये सारे साहिबान ईमान आ रहे, मौला हमारा पुरसा लीजिए। ये भी कैसा अजीब निजाम है कुदरत, ये कुदरत का निजाम, इम्तिहान का तरीका कि इतना दूर मेरा नवा इमाम मदीने से इतना दूर था कि आज भी हम कहते हैं अस्सलामु अलैका या गरीब अल गुरबा, गरीब अल वतन लोगों में सबसे दूर, कहां मदीना कहां मशद, इतना दूर। मगर बेटे ने आके बाबा को गुस्ल कफन दिया, और कभी बेटा सामने होता है बाप के लाशे को जलती रेती पे देखता है, हुक्मे खुदा से मजबूर है, गुस्ल कफन तो छोड़ो, सज्जाद एक मुट्ठी खाक भी बाबा के लाशे पे नहीं डाल सकता। हमें एक सवाल पूछने का तो हक है, मौला हमें पता है आपके बाबा ने बनी असद के मर्दों और औरतों के बाद बच्चों को बुलाया था, अल्लाह आपको आशूर के दिन करबला ले जाए, बनी असद का आना देखिएगा, उनका कफन पहन के दौड़ना देखिएगा, उनका कंधों पे बेलचे रख के मौला के रोजे में दाखिल होना देखिएगा, उनका पुकार पुकार के ये कहना मौला आपने हमारे बुजुर्गों से वादा लिया था, ये वादा पूरा करने आज हम आ रहे हैं। लेकिन बच्चों को क्यों बुलाया था, क्या बच्चों हो सकता है तुम्हारे माँ बाप यजीद के डर से ना आए, तुम आ जाना खेलते खेलते, हमें पता है तुम बहुत छोटे हो, कब्र नहीं खोद सकते, एक मुट्ठी खाक कर डाल देना। मौला सज्जाद आपके बाबा की तो ये तमन्ना है कि एक मुट्ठी खाक ही पड़ जाए, तो मौला कम से कम एक मुट्ठी खाक डाल दे। मालूम है आपका इमाम क्या कहेगा, अपने दोनों हाथ आपको दिखाएगा, अरे वो जवान बेटा क्या करे, जिसके गले में तौक तो है, पाँव में बेड़िया तो है, मगर हाथों में भी वो हथकड़ी है कि बाबा के लाशे में खाक भी नहीं डाल सकते। मेरा नवा इमाम मदीने से चल के आज आया, आठवें इमाम का जनाजा, बेटा वापिस मदीने गया, नहीं था बेटा फिर भी किस शानदार तरीके से इमाम का जनाजा उठा और मशहद में जहां आज जरी है वहां ले जाके दफन किया गया, और आका हुसैन का लाशा ऐसा था कि 11 मुहर्रम को जैनब ने देखा, सज्जाद बाप के लाशे को देख रहा है और जिस्म कांप रहा है, जैनब डरी बाप का लाशा देखते देखते सज्जाद मर ना जाए, सज्जाद की तवज्जो हटाई, कैसे हटाई, चलते ऊंट से अपने आप को गिरा दिया, फूफी के गिरने की आवाज आई, सज्जाद की तवज्जो इधर हो गई, मैं पढ़ गया आपने सुन लिया, जैनब चलते ऊंट से गिर रही है, गिरने वाला हाथों को बढ़ा के सहारा लेता, लेकिन हाय मेरी शहजादी, इमामे जमाना कह रहे मेरा सलाम दादी जैनब को जिनके दोनों हाथ गर्दन से बंधे हैं और इस हालत में ऊंट से जमीन करबला पे गिर रहे। बस ये आखिरी दो जुमले, मगर मौला सज्जा मौला नवे इमाम यतीम आज हुए हैं, 3 साल पहले ही पता था मेरा बाबा जब जा रहा है मदीने से, बाबा नहीं जा रहा, यतीमी मेरे दरवाजे पे आ रही है,
रिवायत यह है कि आठवें इमाम को जब दावतनामा मिला, इमाम ने आखिरी अमल यह किया, नाना के कब्र पे गए, अस्सलाम अलैका या जद्दा, या रसूल अल्लाह एक मेरा सलाम लीजिए, आज मैं आपको अलविदा कहता हूँ। आखिरी जियारत पढ़ी, अलविदाई सलाम की, आठवें इमाम ने बाहर आए रोज़े रसूल से, क्या देखा, मेरा नवा इमाम उस वक्त तो खाली 5 साल का था, जमीन पे बैठा है और मिट्टी उठा उठा के अपने सर पे डाल रहा है। पूछा, जाने पदर ये क्या कर रहा है, ये मिट्टी सर पे क्यों डाल रहा? मेरे नवे इमाम ने 3 साल पहले कह दिया, बाबा जिस बच्चे को यकीन हो जाए मैं यतीम होने जा रहा हूँ, वो अपने सर पे मिट्टी ना डाले तो क्या करे। वाकान जब अहले बैत के घर में यतीमी आती है तो बच्चे इसी तरह रोते हैं, नवा इमाम सर पे मिट्टी डाल के रो रहा, और सकीना ने जब देखा यतीमी आ रही है, जुलझना की टांगों से लिपट गई, आका जुलझना पे आखिरी सवारी के लिए बैठ गए, ऐ जुलझना मुझे मख्तल में ले जाओ, और जुलझना आगे नहीं बढ़ रहा। दोबारा कहा, जुलझना आगे ना बढ़ा। अरे तीसरी मर्तबा कहा, जुलझना करे तो क्या करे, एक बार सर उठाया, जुलझना की आंखों में आंसू है, फिर सर झुकाया। हुसैन ने देखा नन्नी सकीना जुलझना की टांगों से लिपटी है और कह रही है, जुलझना मेरे बाबा को मख्तल में ना ले जा। अरे सकीना यतीम हो जाएगी, जो सुबह से गया है वापस नहीं आया। जुलझना, हुसैन कह रहे हैं चलो, सकीना कह रही है रुक जाओ। अरे जुलझना क्या करे, हुसैन घोड़े से उतरे, सकीना को गोद में उठाया, एक मर्तबा का सकीना मुझे मख्तल में जाने दे। कहा नहीं बाबा, आज के दिन जो गया वापस नहीं आया। कहा सकीना देख तेरे होंठ कितने सूख चुके हैं, चेहरा प्यास की वजह से उतर आया है, मुझे जाने दे, शायद मैं तेरे लिए पानी ले आऊं। सारा दिन पानी मांगने वाली, सारा दिन अलातश कहने वाली, तड़प के कहती है बाबा मुझे पानी नहीं चाहिए, मैं प्यासी रहूंगी, क्योंकि यही कहकर मेरा चचा अब्बास गया था, पानी भी नहीं आया। अरे मेरा चचा भी नहीं आया, हाय मेरा आका। सकीना को कैसे राजी करें, और उधर बच्ची सारी रात शबे आशूर जागी, सारा दिन एक एक लाशे पे मातम किया है, बहुत थकी है, बाप की आगोश में नहीं सो गई, आंख लग गई और फौरन आंख खोली, कहा बाबा जरा मुझे अपनी गोदी से उतारिए। हुसैन ने सकीना को उतारा, सकीना ने कहा अच्छा बाबा जाइए खुदा हाफिज, अब कयामत के दिन मिलेंगे, जाइए खुदा हाफिज। हुसैन ने घबरा के कहा सकीना अभी रोक रही थी और अभी मुझे भेज रही है क्यों? कहा बाबा जैसे ही मैं सोई ख्वाब में मेरी दादी फातिमा आई और कह रही है सकीना मेरे हुसैन का रास्ता न रोक, वो वक्त आ गया जिसके लिए मैंने चक्किया पीस पीस के अपने लाल को पाला था, दादी का हुक्म आ गया, जाइए बाबा खुदा हाफिज। अभी तो फातिमा ने बेटी को बाप से अलग कर दिया, मगर ये भी कहा होगा सकीना घबरा नहीं, तू अकेली न रहेगी, तेरा बाप जा रहा है, फातिमा तेरे साथ है। तभी बाद उलमा पढ़ते हैं जिंदा ने शाम में नन्नी बच्ची जब मर गई, सज्जाद लाशा लेके चले, कब्र के करीब गए, कब्र में से फातिमा की आवाज आई, सज्जाद ला मेरी बच्ची को मेरे हवाले कर दे। अरे सकीना को लेने खुद फातिमा आई है। अजरुकुम अल्लाह, परवरदिगारा मेरे आठवें इमाम इमाम अली रिजा की शहादत का वास्ता, मेरे नवे इमाम इमाम तकी की यतीमी की इस पहली रात का वास्ता। खुदावंदा नन्नी सकीना के जिंदा ने शाम में रोने के और जिंदा ने शाम के मसाइब का वास्ता। जो लोग इन मजालिस में आए, खास तौर पर आज के दिन जो मोमिनीन और मोमिनात आए, इनको, इनके घरों को, इनकी औलादों को, इनकी रोजी के जराए को दुनिया और आखिरत की हर मुसीबत और परेशानी से महफूज फरमा, सब अज़ा पर खड़े होने से पहले इनकी सारी हाजतें पूरी कर दे। खुदावंदा इनके तमाम मरहूमीन की मगफरत फरमा, हमारे तमाम बीमारों को, खुसूसन एक मोमिना बहुत अलीन है कराची में, शिफाए कामिला अता फरमा। परवरदिगारा दुनिया में जहां जहां आज भी साहिबान ईमान पर ये जालिम जुल्म और सितम कर रहे हैं, कराची, क्वेटा, पाकिस्तान के मुख्तलिफ इलाके, सीरिया, अफगानिस्तान, इराक, बहरीन, सऊदी अरब, खुदावंदा इन सारे जालिमों को नीस्त व नाबूद फरमा, और हमेशा हमेशा जुल्म के खात्मे के लिए अपनी आखिरी हुज्जत वारिस मासूमीन इमाम जमाना के जहूर में ताजील फरमा। एक सूरह फातिहा की इल्तिमास है, जमाल भाई मोहम्मद भाई मोमिन
آج کی مجلس میں جتنے مومنین و مومنات ہیں ان کے خاندان کے مرحومین کل اموات مومنین و مومنات خصوصاً تمام شہداء اسلام و شہداء ملت اور خاص طور پر کوئٹہ کے حالیہ واقعات کے 100 سے زیادہ شہداء سورہ فاتحہ بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین.